1 UI home. Page 3 of 3. Current page is last page. Double tap to activate. हेलो दोस्तों, कैसे हो दोस्तों? मेरा नाम है नबील शेख, ब्लाइंड टेक सपोर्ट में आपका स्वागत है दोस्तों। 50 सब्सक्राइबर कंप्लीट कराने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आपके प्यार और सपोर्ट से दोस्तों मेरे 50 सब्सक्राइबर कंप्लीट हो चुके हैं। अब देखते हैं लाइव स्ट्रीम कब इनेबल होती है ना। ये 90 डेज़ में होता है, अगर होता है तो ठीक है, नहीं तो फिर किसी से बात करेंगे है ना, बड़े यूट्यूबर से है ना। तो दोस्तों आज की वीडियो में बात करने वाले हैं कि आप नेम रिंगटोन कैसे डाउनलोड कर सकते हैं, वो भी गूगल क्रोम से। अपने नाम की रिंगटोन कैसे आप डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों हर नेम की गारंटी तो मैं नहीं ले सकता कि कुछ नाम नहीं मिलता है ना, और नहीं मिलेगा तो फिर मुझे ही बोला जाएगा कि भाई गलत वीडियो बनाते हो है ना। नहीं भाई है ना। तो हर नाम की गारंटी तो मैं नहीं ले सकता, कुछ नाम की गारंटी ले सकता हूँ। किशन मेरा नाम हो गया, नबील, नवीन, ये सब और भी नाम है, इसकी गारंटी ले सकता हूँ है ना। तो चलिए चलते हैं गूगल क्रोम में और देखते हैं कि कैसे नेम रिंगटोन डाउनलोड करना है। Page 1 of 3. Page 1 of 3. Samsung. Folder open. Add. Select. Google. Chrome. Home button. Search or type web address. दोस्तों यहाँ पे सर्च और टाइप वेब एड्रेस में जाना है आपको है ना। 2 suggested items in list below. English India Quick. Start voice search. Search with your camera. New tab. Refine. YouTube. M. Study point and career. हाँ दोस्तों, आपको सर्च और टाइप वेब एड्रेस में आपको सर्च करना है FDMR। आपको सर्च करना है FDMR। उसके बाद आपको डालना है अपना नाम, जिसकी मैं डाल लेता हूँ। New tab. Search with search or type English India Quit. F R 10 suggested items in list. अरे Backspace. G F C F D M G T R डाल दिया। space bar FDMR 10 suggested item. अब मैं अपना नाम डाल देता हूँ। N November. चलिए मैं अपने दोस्त का नाम डाल देता हूँ। H K U I D S J H A M N ये डाल दिया FDMR किशन। गो करते हैं इसको। 5% progress bar. 34%. FDMR Kishan Google search web view. ठीक है। Keyboard hidden. Translate options available near bottom of the screen. अब यहाँ आप दोस्तों का नाम में स्क्रॉल करके भी देख सकते हैं, बहुत सारा रिंगटोन आता है यहाँ पर। The 7th of June 2017 FDMR download free new name ringtone of Kishan जी। कोई आपको दिल से याद कर रहा है, प्लीज आप अपना फोन उठाइए, टेक्स्ट विद सॉन्ग माय नेम है ना। देखिए बहुत सारा रिंगटोन मिल रहा है। Kishan Kumar Nishad, Gazipur, Uttar Pradesh. About this FDMR Kishan Naik, please pick up the phone ringtone. है ना। तो ये सब है ना, मैं आपको दिखाता हूँ। You visited this page. About this result. https://fdmr.mobi download Kishan जी। कोई आपको दिल S3 full stop है ना। इसको 5% progress bar. 28%. Download Kishan जी। कोई आपको दिल से याद कर रहा है, please aap अपना phone उठाइए, new name ringtone 2017 FDMR. Web view. Translate options ये available खुल near. चुका है। Create and name home name. Download name ringtones with song. Download Kishan ji name. Click on download. देखिए
Click on download button to visit download page. अब यहाँ बोला क्लिक ऑन डाउनलोड बटन टू विजिट डाउनलोड पेज, इसमें क्लिक करना है। डाउनलोड इसमें क्लिक करते हैं। Close ad. क्लोज ऐड कर देते हैं, ऐड भी आते हैं। 5% progress bar. ये देखिए अब चलेगा, ये देखना। किशन जी, कोई आपको देर से याद कर Pause रहा button. है, प्लीज आप अपना फोन उठाइए। किशन जी, कोई आपको देर Web से view. याद कर रहा More है, options. प्लीज Switch or आप close अपना tabs. फोन Web उठाइए। view. Pause किशन button. जी, मैं इसको पॉज करता हूँ भैया, कॉपीराइट आ जाएगा। ठीक, Elapsed time. Total time 0. Elapsed time. Mute button. Show more media controls. Menu pop-up button. Selected English. Show more media controls. Menu pop-up button. More इसमें options. Out of list. इसमें टाइप करना है शो मीडिया बटन Show में। playback speed menu. Download media button. अब दूसरा पे डाउनलोड मीडिया ऑप्शन आता है, Download media button. इसमें टाइप करना है। Web view. Download file again. Home button. Double. Download file again. Do you want to download? Kishan Yojak Chin. Cancel. Download again button. डाउनलोड अगेन, Double क्योंकि tap to मैंने activate. एक बार किया था इसलिए डाउनलोड अगेन दिखा रहा है, तो डाउनलोड करके देखता हूँ। Downloading file option available near top of the screen. File downloaded option available near top of the screen. Home button. तो उसका फाइल Double डाउनलोड हो tap to गया है, ये activate. सब बता Double रहा है। tap. Navigation bar. देखते हैं डाउनलोड हुआ है कि नहीं। Folder. Samsung. Void. My file. My files. My files. Search. More. 5 new. Just now. किशन जी, कोई आपको दिल से याद कर रहा है, प्लीज आप अपना फोन उठाइए। FDMR 47 1.3. है ना, ये देखिए डाउनलोड हो गया, Double- ये देखिए। किशन My जी, Galaxy. कोई आपको देर My से Galaxy. याद कर रहा किशन जी, है, कोई आप प्लीज आप FDMR अपना trademark फोन sign उठाइए। www.fdmr.in. किशन जी, कोई आपको देर से Nav- याद ठीक है, My files. तो दोस्तों आप भी ऐसे ही Recent अपने file. Just now. किशन जी, अरे कोई रुक जाओ भैया। recent files. More options button out of list. है ना Double tap दोस्तों, to आप भी activate. Double tap and hold to long press. ऐसे ही आप अपने नाम की रिंगटोन आप क्रोम से डाउनलोड कर सकते हैं। अभी MP3 में कैसे करना आपको ओरली बता दूं। आप क्रोम में जाइएगा, आप सर्च कीजिएगा FDMR किशन, भाई आपको जो नाम है वो सर्च कीजिएगा, ठीक है। जैसे कि मैंने यहाँ पे FDMR किशन सर्च किया तो देखिए आपने खुद ही देखा कि कैसे किशन के नाम की रिंगटोन आ गई, है ना। तो ऐसे ही आप भी कीजिएगा FDMR, जैसे मैंने किशन नाम से किया है ना, तो किशन नाम की रिंगटोन सामने आ गई, है ना। तो आप भी ऐसे कीजिएगा, FDMR लिखिएगा, है ना। उसके बाद दीजिएगा स्पेस, उसके बाद अपना नाम लिखिएगा, फिर गो में क्लिक करिएगा, तो वहाँ पे बोलेगा FDMR वेब व्यू, है ना। तो वहाँ पे आपका नाम दिखाएगा, जैसे कि आपने लिखा FDMR किशन, तो उसमें बोला किशन जी कृपया फ़ोन उठाइए, ऐसा उसमें दिया हुआ था, है ना। तभी आप क्लिक कीजिएगा, उसके बाद डाउनलोड में क्लिक करेगा, फिर वो रिंगटोन चलने लगेगी, और रिंगटोन चलने के बाद आप वहाँ से पॉज करिएगा, फिर वहाँ मोर ऑप्शन ऐसा देता है उसमें मीडिया में, है ना। उसके बाद वहाँ पे डाउनलोड मीडिया में जाइएगा तो डाउनलोड हो जाएगा और आपका सिंपली माई फाइल में आ जाएगा, जिसकी भी मेरे फाइल में आप देख सकते हैं। Recent files. Just now. किशन जी, कोई आपको दिल से याद कर रहा है, प्लीज आप अपना फोन उठाइए। FDMR 47 1.3. है ना। Double tap to activate. Double ये tap and वन hold to इसलिए long दिखा रहा है press. क्योंकि मैं एक और दूसरी बार इसको डाउनलोड किया हूँ और ये पहले बार किया है 13 minutes ago. Gateway of news quiz. है ना। तो ऐसे करते हैं, आप कर सकते हैं आप नेम रिंगटोन डाउनलोड, है ना। तो कैसी लगी वीडियो बताइएगा, और 50 सब्सक्राइबर करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद मैं देता हूँ। चलिए मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।